ट्रक चलेगा आसमान में, हेलीकॉप्टर चलेगा पानी में और पनडुब्बी चलेगी रोड पर। अरे बाबर आजम, तुमने तो सब गलत कर दिया। मैं सही कर देती हूँ। ट्रक चलेगा पानी में, पनडुब्बी चलेगी आसमान में और हेलीकॉप्टर चलेगा रोड पर। और अनुष्का भाभी जी, आपने भी गलत कर दिया। देखो हम बताते हैं, हेलीकॉप्टर उड़ेगा आसमान में, पनडुब्बी चलेगी रोड पर और ट्रक चलेगा पानी में। अरे तुम सब पागल हो क्या? मैं अभी ये सब सही कर देता हूँ। दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ट्रक चलेगा रोड पर, हेलीकॉप्टर उड़ेगा आसमान में और पनडुब्बी चलेगी पानी में।